आपको हल्की सी आवाज़ आ रही होगी वाइब्रेशन टाइप की, देखो। सो हेलो गाइज एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो भाई बहुत दिनों बाद मैं अपनी शक्ल आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि ऐसी नौबत आ गई है, शक्ल दिखानी पड़ रही है। हम कैमरे के उस तरफ नहीं बल्कि इस तरफ आके बात कर रहे हैं। बहुत मतलब काफ़ी वीडियोस ऐसे आ गए हैं जिसमें मैं अपना चेहरा नहीं दिखा रहा था। सो भाई अभी हम लोग थोड़ा मतलब हमारी बाइक में कुछ ना कुछ होता ही रहता है। वैसे भी बाइक से रिलेटेड है तो बाइक के ऊपर ही वीडियो बनानी भी चाहिए। तो भाई ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए सीधा मैं आपको टॉपिक पे लाता हूँ। तो भाई अपनी बाइक में ना एक हल्की सी छोटी सी दिक्कत आ रखी है। मतलब इंजन जो सही हुआ उसके बाद भी हल्की सी दिक्कत रह गई है एक। शायद वो पता नहीं क्या रीज़न होगा, वो तो बाद में पता चलेगा। तो अभी हम उसको ठीक कराने जा रहे हैं। तो ठीक कहाँ कराने जा रहे हैं? वहीं से जहाँ से हमने सही कराई है बाइक, उसी मैकेनिक के पास जाएंगे। तो भाई आप देख रहे हो यहाँ पे सबसे ऊपर इंजन का जो यहाँ पे होता है कुछ, मतलब क्या होता है पता नहीं, नाम नहीं पता मुझे। तो जहाँ पे टैपेट होते हैं, आपने टैपेट का नाम सुना होगा। तो उसमें मुझे लग रहा है कि टैपेट का जो एडजस्टमेंट होता है ना, वो हल्का सा ढीला रह गया होगा। चाहे कुछ जो भी हो रीज़न, खुलने के बाद पता चलेगा। हमने दिखवाई थी बाइक अपनी, तो उनने यही बोला था कि वही रीज़न है, आप होली के बाद आइए। तो आज होली का मतलब 2 दिन बाद जा रहे हैं आज हम, 10 तारीख को। तो भाई देखते हैं क्या सीन है और बाइक सही करवाते हैं। वैसे ज़्यादा कुछ दिक्कत तो नहीं लग रही मुझे, वही लग रहा है उसकी वजह से मतलब टैपेट हमेशा ढीला होने की वजह से गर्म होता है गाड़ी। तो चलो दिखाते हैं आपको जो भी सीन होता है। फिर पहले मैं आपको आवाज़ सुना देता हूँ, देखो। आपको हल्की सी आवाज़ आ रही होगी वाइब्रेशन टाइप की, देखो। तो भाई यही जो वाइब्रेट कर रहा है ना, बहुत इरिटेटिंग सा लग रहा है मेरे को। जैसे कि ईयरफोन अगर मैं लगा के रखूँ ना बिना गाना बजाए भी तो पता नहीं चलता, बट जैसे ईयरफोन निकाला आपने, हेलमेट निकाला, बहुत ज़्यादा चुभता है आपके कानों में। इसलिए अभी इसको हम ठीक कराने जा रहे हैं। तो भाई आपको सीधा मिलता हूँ मैं मैकेनिक के शॉप पे, क्योंकि और कोई मेरा मूड नहीं हो रहा अभी मोटो ब्लॉग करने का, क्योंकि ऐसे ही बाइक सही करवाने जाता हूँ ना तो मेरा मन नहीं होता यार। खैर छोड़ो ये सब, चलते हैं सीधा मैकेनिक के पास। तो भाई हम फाइनली पहुँच गए थे अपने मैकेनिक के पास, जहाँ पे हम लोग अपनी गाड़ी सही करवाते हैं। तो भाई यहाँ पे भैया काम करने में लगे हुए हैं, मैं आपको मिलाता हूँ भैया से। भाई गाड़ी तो पूरी खुल चुकी है, हम लोग थोड़ा लेट स्टार्ट कर रहे हैं बोलना। तो यहाँ भैया क्या कर रहे हो आप? टैपेट का कवर निकालना है। टैपेट का कवर निकल रहा है, उसी में कुछ दिक्कत है जिसकी वजह से वाइब्रेशन सा फील हो रहा है गाड़ी में। तो तब तक खुल रहा है, तब तक आप सिनेमैटिक एंजॉय करो। सो भाई इसके हेड खोलने के लिए भाई सब कुछ ओपन करना पड़ता है, रेडिएटर भी शायद, है ना भैया? तो भाई रेडिएटर भी ओपन करना पड़ेगा हमें, उसके बाद ही जाके खोल पाएंगे हम। कंजेस्टेड एरिया है। हाँ बहुत कंजस्टेड एरिया है भैया बता रहे हैं, तो खोलने में भी टाइम लगता होगा इसमें। तो भाई भैया बहुत ज़्यादा मतलब एक्सपीरियंसड है, 10-15 साल का एक्सपीरियंस है भैया के पास। और काफ़ी इनके पास वो भी है, सर्टिफिकेट्स कहाँ लगे हुए हैं, रूम में लगा, लाइट नहीं है इसलिए मैं दिखा नहीं पाऊँगा अभी। लाइट आया तो दिखा दूंगा गाइस। और इनका शॉप है आपका कहाँ? बेली रोड में ना? वन विहार है। बताइए कहाँ है? वन विहार है, नेहरू नगर। नेहरू नगर में है। और इसका मैं एड्रेस आपको प्रॉपर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको अपनी बाइक सही करानी है, सर्विस करानी है, चाहे जो भी हो दिक्कत, आप इनको दिखा सकते हैं आके, क्योंकि भाई गाड़ी बहुत अच्छा बनाते हैं भैया, जैसे देख ही सकते हो। बस थोड़ी बहुत दिक्कत रहेगी, वो जल्दबाजी में करवाया था मैंने इसलिए शायद हो गया होगा। तो चलो ठीक है, कोई नहीं, यहाँ भी काम चल रहा है। तो भाई यहाँ लाइट नहीं है इसलिए मैं फ्लैश यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हो ये सबसे ऊपर का हेड होता है जिसके अंदर रॉकर्स होते हैं, शायद रॉकर्स है ना भैया? उसको टैपेट भी बोलते हैं। कैम शाफ्ट है, कैम चेन है, शाफ्ट, हाँ, बल्ब है, वॉल्व, टाइमिंग चेन, क्रैक शाफ्ट और पता नहीं क्या क्या है भाई। यहाँ पे मैन्युफैक्चर डेट लिखा हुआ है शायद 21/2/2018, है ना ये वाला। तो गाइस इसी चीज़ में हमारा कहीं पे दिक्कत है, एग्जॉस्ट में तो नहीं होगा, इनटेक में होगा शायद ढीला। एक मिनट, काफ़ी कॉम्प्लिकेशन है भाई इसमें दिखाना भी,
ऊपर वाला हेड खुल जाए तो शायद मैं दिखा पाऊँ आपको अच्छे से। ये आपको दिख रहा होगा, ये जो दो ब्लू ब्लू कलर का है, ये एग्जॉस्ट वेल्व है और इस तरफ इनटेक होता है, ये दिख रहा है इधर। इसी में शायद दिक्कत है अपने। काफ़ी बाइकों के साथ ये दिक्कत हो सकती है क्योंकि ये आम दिक्कत है, कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। बट ये कि सर्विस सेंटर में आपको ज़्यादा पैसा खींच लेते हैं, वो खोलने का ही 1500 ले लेंगे शायद। सुबह यहाँ पे भैया टेस्ट कर रहे हैं कि कितना ढीला है या नहीं है, एडजस्टमेंट वगैरह। और भाई अगर आप ऊपर से देखोगे तो कुछ इस तरह का दिखता है अपना जो ऊपर अपर बॉडी होता है इंजन का। तो अब देख लो, ये फ्लैश में मैं दिखा तो रहा हूँ बट पता नहीं कितना विजिबल है नहीं। ये टाइमिंग चेन का ना, सुबह यहाँ पे टाइमिंग चेन वगैरह भैया सेट कर रहे हैं, जो मतलब देख रहे हैं कुछ। और साथ ही साथ भाई यहाँ पे भैया ने एडजस्टमेंट भी चेक किया कि इसमें प्ले है या नहीं, और पता चला कि बहुत ज़्यादा प्ले आ रखा है उसमें। सो भाई कुछ इस तरीके का टूल होता है जिससे आप प्ले को सेट कर सकते हैं, मतलब जो आपका वो है वेल्व है तो इससे सेट होता है, वो देख लीजिए आप, इस टाइप का होता है। सो यहाँ पे भैया बता रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा प्ले आ रखा था, इसकी वजह से हल्का हल्का वाइब्रेशन सा हो गया था गाड़ी में। तो अभी इसको हम साइड कर रहे हैं हल्का। सुबह एडजस्ट हो गया, अभी एक बार ट्राई करके देख रहे हैं आवाज़ में डिफरेंस है कि नहीं है। हाँ देखो, आपको हल्की सी आवाज़ आ रही होगी वाइब्रेशन टाइप की, देखो। सो गाइस गाड़ी ऑलमोस्ट बन चुकी है, बस अपने को पैक करना रह गया है। तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देना, और अगर आपको अपनी बाइक सर्विस या कुछ काम करवाना हो तो आप इस जगह पे आ सकते हो। आपको मैंने एड्रेस बता दिया था और इसका डिस्क्रिप्शन में भी आपको एड्रेस में दे दूँगा, ठीक है। तो चलो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल देन बाय, टेक केयर।